हाँ जी, क्या हाल चाल। तो भाई ये देखो आ चुका है मेरा आज क्लास 11 का फिजिक्स बुक। ये देखो क्लास 11 SKC फिजिक्स का बाय सलीम भैया। तो भाई मैंने इस बुक को रीड किया भाई, काफी लेजेंडरी बुक है भाई, मतलब एकदम मस्त भाई, पूरा क्रिस्प टॉपिक है। SKC इसका नाम ही है, सलीमियन स्कोपचा कॉन्सेप्ट। तो जो भाई अर्जुना के स्टूडेंट को पता ही होगा सलीम सर के बारे में। तो भाई काफी लेजेंडरी बुक है, तो इसे आप पढ़ते हैं। बैकलॉग मेरे से कंप्लीट हो जाएगा, मेरा काफी ज्यादा पूरा चैप्टर है बैकलॉग है भाई, पूरा मतलब सिलेबस है फिजिक्स का। तो उसे कंप्लीट मैं कर रहा हूँ सुबह क्लास 11 रिस्टार्ट बैच से। तो आप भी जुड़े मेरे जर्नी को, देखिए मैं कैसे कंप्लीट करता हूँ। ओके, मिलते हैं कल।